अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं सब? तो कैसे ठीक है। अच्छा गाइस, एक हमारे पास एक वीवो का मोबाइल आया है, ठीक है। इसका ना जैक पॉइंट का मसला था, चार्जिंग सेविंग नहीं करता था, जिसकी वजह से जैक पॉइंट हो गया ख़राब। अभी हम जैक पॉइंट को कर रहे हैं ठीक। हैंड फ्री भी ये इसके जो 3 पार्ट्स बने हुए हैं, एक वॉल्यूम वाला हो गया, एक हैंड फ्री वाला हो गया और एक जैक वाला, ये तीनों की हो गई है सफाई। ये देखें, ये स्ट्रिप होती है, इसमें जैक पॉइंट जो चीज़ें होती हैं ये सामने आपके। और अब आपको हम हर तरीके से गाइड करते रहेंगे। चलो गाइस, सबसे पहले हम उतार रहे हैं इसका चार्जिंग जैक पॉइंट। नीचे की तरफ फोकस ले लेंगे। ऐसे हमारी वीडियो के साथ जुड़े रहिएगा, लाइक कमेंट शेयर करते रहिएगा, आने वाली वीडियोस आपको देखने को मिलेगी। सबसे पहले हमने उतारा जैक। हमने की जैक पॉइंट की सफाई, इसके जो पॉइंट्स हैं इसको किया हमने साफ। बुर्श से किया हमने इसको वॉश। अच्छा, कराची का पानी लगन तो बाद सोना हो गया तू हैं? पानी उस जी बहुत कड़वा सी होता था, तभी तो सोना भी हो गया ना। फिल्टर का पानी आना या फिर मिलन वाटर की बोतल मंगा लेनी है। तुसी उत्थों का पानी देखो ना, यकीन करो तुसी ते एक नारे जेड़ा पानी साफ आ रहा पीण लगे सप्लाई वाला, जितों नाला टुटे हुए उत्थे आवाम नहा रही है। सारा सिस्टम उत्ते चल रहा है। तारिक भाई का काम भी नहीं हुआ, बात मैंने करी है, उनके अपने हालात साइड से आ रहे हैं।
ठीक है। सो फाइनली गाइस हमने ये जैक लगा लिया है और इसे ये प्रोसीजर होता है, इसका तरीक़ेकार जो होता है ये होता है कि इसे आराम सुकून से जो है ना आप इस जैक को जो है ना वो लगाएं, इसे पंच करें और इसके 5 पॉइंट लाजमी लगाएं, क्योंकि हम लोग एक भी पॉइंट मिस करते हैं तो उससे ये